जू में चलेंगे, जू में आज घूमने चलेंगे जू में। कहाँ जाएगा? पंजाब में तो सिर्फ प्लेन्स है, नो हील। कहाँ भाई, कहाँ घूमने आए? सतबिट जू। अरे इसकी एंट्री फी टिकट भी तो लेनी पड़ेगी। चल नायरू, एंट्री टिकट। नेहरू, तुझ में और उन बंदरों में कुछ ज्यादा फर्क है नहीं है वैसे, है ना? है ना? ये शायद हिरन के बच्चे। पूरा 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 वाइट वाला नेहरू शेर पूरा। ये दीवार की तरफ क्या करके? नेहरू नीनी आने वाली है, हैं? वो देख शेर। हुआ यार, ये आराम है, यही घर है, यही सब कुछ है उसका, यही पड़ा रहे। कब तो टहलेगा है ना। देख भाई, इधर भी देखो। नेहरू नींद आ रही है भाई। भाई साहब, मुंह देखो इसका।
ਟੇਢੇ ਮੇਢੇ ਸਿੰਗ ਆ ਜਿਹੜਾ ਖਾਣ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਕਿਤੇ ਲਿਖਿਆ ਪਾਪਾ ਮੈਨੂੰ ਉੱਤੇ ਚੁੱਕੋ ਕਿ ਮੈਂ ਠੀਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਪਾਵਾਂ ਉਧਰ ਚੱਲੀ ਉੱਥੇ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ अरे कुछ नहीं है। क्या हुआ, फुल होगी? हाँ 5 मिनट दूसरी आएगी ना बब्बर शेर के लिए बस जा रही है देखने के लिए, ले साइड में ही है। अरे हम अपनी बस में हैं। चलो आगे ठीक है। अभी दूसरा गेट खोलेगा ना। कितने मिनट की राइड है अंदर ये? 15 मिनट की हो। 15 तो बहुत है। वो बैठे, वो बैठा, ये बैठे बाबूजी 2। ये खड़ा हो गया, ये खड़ा हो गया। बाय बाय। कभी गया कितने शेर हैं इसमें? 8 हैं पर 2 ही दिखेंगे। हाँ वो देख लिए बस। डे बाय डे बारी है इनकी। तो इनको वापस कैसे बुलाते हैं? इसे भी जाते हैं, बड़ा मुश्किल होता होगा, धीरे धीरे जाते होंगे। आदत पड़ी हुई है। हाँ ये ज्यादा, इस राइड में ज्यादा मजा आया।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो। जिम कॉर्बेट है। अच्छा चल बस। अच्छा नहीं लग रहा है, ये मजा नहीं आया खाने में। नेहरू चलते हैं, नहीं तो वो दूसरे बंदे कहें हेलो।
इसका बस नहीं चल रहा है इसका। काट गया लोहा है, कमाल कर रहा है। हाँ देखना खुले में देखी ना करके सारा ही बहुत घंटा इसका फिर पाएगा ना छोड़ने का तो सिस्टम मन इसके गलो आगे जी आगे, सही बात है। आजा, ये एक हमारा पीछे रह गया बंदा, वो कह दो उसे। ओ भाई साहब, हाँ ये क्या था, डायनासोर पार्क छतबीड़ जू में। ये क्या है? साइड में हो जाओ थोड़ा, आ गया बस, बाहर आ गए। इधर नो एंट्री अभी बना नहीं है, तो ये टनल जैसा कुछ बनाया हुआ है। इतने लंबे तो हम हैं ही नहीं। ओ भाई साहब, आओ आगे। ये झूले के स्टाइल का डायनासोर, दोनों साइड स्लाइड।
और ये एग्जिट पॉइंट। ये स्कूल के बच्चों को ट्रिप लग रहा है। अब शेर, चीते, हाथी देखने के बाद अब ये तोते कौन देखेगा। भाई साहब अभी थकान हो गई है ना नायरू। अब हमें चलना चाहिए ना, है ना, चलना चाहिए। या तोता देखने है, चिड़िया देखनी है। ये रेप्टाइल हाउस है नायरू। हम लेट हो गए, ये बंद हो गया। ये देख, सब एक साथ इकट्ठी हो रही हैं एक उस पैटर्न में। पानी में बैठी रहती है, वो पैरों से फ्लोट कर रही है पीछे।